Hello everyone, my name is Rimpi Samria and welcome to my channel. Dear students, today we are going to understand the question answers of poem How Beautiful is the Rain. So without any delay, let's start. So here our first question says, describe the beauty that the poet finds in the rain. इस पोम में पोइट ने जो रेन की ब्यूटी है उसको कैसे डिस्क्राइब किया है, कैसे बताया है, वो हमें डिस्क्राइब करना है. So the answer is the poet describes the rain as when it clatters on the roofs, it makes a sound of heavy steps, which is being compared to the sound made by animal while they walk. The way the water gushes and struggles out, it seems to be flowing out of the throat of an overflowing spout. So यहाँ पे पोइट ने रेन को डिस्क्राइब किया है कि जब वो किसी छत पे गिरती है, पोर होती है, तब वो वैसे हैवी नॉइज़ और हैवी आवाज़ करती है जैसे कि एनिमल्स जब चलते हैं तो उनके पैरों से जो आवाज़ आती है, बिल्कुल वैसी आवाज़ तब आती है जब रेन रूफ पर गिरती है. एंड जिस तरीके से इतनी सारी बारिश जो है वो स्ट्रगल करती है, वो जो पानी है स्ट्रगल करता है एक ओवरफ्लोइंग पाइप से, स्पाउट मीन्स पाइप से निकलने के लिए, वो इस तरीके से इस रेन को डिस्क्राइब कर रहा है. Our second question says, how does the rain appear to the poet as it clatters along the roof? तो जो पोइट है उसको रेन कैसे लगती है जब वो रूफ के अलोंग क्लैटर करती है, जब वो रूफ के ऊपर गिरती है. सो द आंसर इज the rain appears to be beautiful when it is pouring down on the broad, fiery street and in the narrow lane after the dust and heat. So, according to पोइट को जो रेन है वो बहुत ही सुंदर लगती है, बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है जब वो बहुत ज़्यादा रेन हो रही हो, पोर डाउन कर रही हो, जब वो कहाँ गिरती है, ब्रॉड फियरी स्ट्रीट में, मतलब एकदम गर्मी से तपती हुई जो स्ट्रीट्स हैं, जो गलियां हैं उनके अंदर, चाहे वो बड़ी चौड़ी गलियां हों, चाहे वो छोटी सी नैरो लेन्स हों, इतनी सारी डस्ट और हीट के बाद जब वो रेन गिरती है, पोर करती है, तो इट लुक्स ब्यूटीफुल. It is really beautiful to see the way when it clatters along the roof making a heavy sound. और जब वो रूफ के साथ टकराती है, जब वो रेन, तब उसकी आवाज़ बहुत अच्छी लगती है. एंड it makes a heavy sound just like when the animals are walking, just like that. So to the poet the rain appears beautiful. Our next question says, what kind of relief does the rain bring to the sick man recovering from illness? तो अकॉर्डिंग टू पोइट जो रेन है वो कैसा रिलीफ लेकर आती है एक सिक मैन के लिए, एक बीमार इंसान के लिए जो कि रिकवर कर रहा है अपनी बीमारी से. सो द आंसर इज द रेन क्योर्स द सिक मैन. जो रेन है वो सिक मैन को ठीक करती है. द सूदिंग इफेक्ट ऑफ द रेन कूल्स हिज बॉडी एंड लोअर्स हिज बॉडी टेम्परेचर. रेन के आने से वो जो सूदिंग इफ़ेक्ट मिलता है, जो ठंडी हवा चलती है, वो उसके बॉडी के टेम्परेचर को कम करती है और उसको सूद करती है. हिज फेवर्ड ब्रेन बिकम्स काम अगेन. उसका जो ब्रेन है जो इस टाइम पेन में है क्योंकि वो बीमार है, वो इल है, वो काम हो जाता है, वो दोबारा से शांत हो जाता है. एंड ही ब्रीड्स अ ब्लेसिंग ऑन द रेन. और वो रेन की वजह से ब्लेसिंग्स की तरह वो अपनी ब्रीदिंग ले रहा है. वो बहुत खुश है, ही इज़ वेरी हैप्पी. Next question says, the rain enlivens the children with joy. What does the poet say about the school children in the poem? इस पोम में जो रेन है वो बच्चों को दोबारा से जॉय से भर देती है. सो इस पोम में जो अकॉर्डिंग टू पोइट व्हाट डज द पोइट से अबाउट द स्कूल चिल्ड्रन, वो स्कूल चिल्ड्रन के बारे में क्या कहता है. सो द आंसर इज द चिल्ड्रन कम आउट फ्रॉम द नेबरिंग स्कूल मेकिंग अ लॉट ऑफ नॉइस. जो बच्चे हैं वो बारिश के टाइम, बारिश हो रही है तो वो अपने स्कूल से बहुत शोर करते हुए बाहर निकलते हैं. देर इज़ अ लॉट ऑफ कमोशन, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है और बहुत ज़्यादा शोर है. द चिल्ड्रन मेक पेपर बोट्स एंड फ्लोट दम इन द पूल दैट इज़ डिस्क्राइब टू बी डेंजरस. और जो बच्चे हैं वो पेपर की बोट्स बना के उसे पानी के उस पूल में चला रहे हैं जिसको कि ट्रेचरस मतलब डेंजरस डिस्क्राइब किया गया है. The pool engulfs those boats as the rainwater seems to be spinning around, making disturbance and commotion like an ocean. और जो pool water है, जो पानी इकट्ठा हो रहा है बारिश की वजह से, वो उनकी छोटी छोटी कागज़ की बोट्स को अपने अंदर engulf कर लेता है, उनको निगल लेता है, क्योंकि इतनी तेज़ बारिश की वजह से एक स्पिनिंग, वहाँ पे पानी जो है वो स्पिन हो रहा है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा टर्बुलेंस है, ओशियन, वो जो पानी का पूल है उसके अंदर.
हाउ डज द पोएट डिस्क्राइब द ब्यूटी ऑफ द लैंडस्केप ड्रेंच्ड विद रेन ड्रॉप्स? जो पोएट है वो उस लैंडस्केप जो कि पूरी तरीके से बारिश में भीग चुका है उस लैंडस्केप की ब्यूटी को कैसे बताता है? सो द आंसर इज द एंटायर लैंडस्केप is compared to the brownish yellow skin of a leopard, which is spotted and welcomes the rain as it falls on the dry grass and grain. जो पूरा लैंडस्केप है पहले तो उसे बताया गया है क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट और सन की वजह से उसका कलर जो है वो ब्राउनिश येलो है जस्ट लाइक लेपर्ड स्किन। और क्योंकि इतनी गर्मी है और वो सारे पत्ते येलो कलर के हो चुके हैं तो जब रेन आती है तो वो जो ड्राई ग्रास और ग्रेन है वो उस रेन को वेलकम करते हैं। Next question says, describe the farmer's feeling as he observed the incessant rain while standing under the sheltering trees. आपको डिस्क्राइब करना है कि फार्मर उस टाइम क्या फील कर रहा है जब वो किसी पेड़ के नीचे शेल्टर ले रहा है, रेन बहुत ज़्यादा है, कॉन्टिन्यूस रेन को वो क्या ऑब्जर्व करता है? सो द आंसर इज द फार्मर सीज द रेन फॉलिंग ऑन हिज पास्चर्स एंड हिज फील्ड्स ऑफ ग्रेन। फार्मर देखता है कि जो रेन है, जो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, वो उसके घास उसके खेत में उगे हुए घास, चारे वाले घास पे, और उसका जो फील्ड ऑफ ग्रेन है जहाँ पे उसने अपनी धान उगाई है, जहाँ पे उसने ग्रेन्स उगाए हैं, वहाँ पे वो बारिश गिर रही है। ही काउंट्स द नंबरलेस बीटिंग ड्रॉप्स ऑफ इनसेसेंट रेन, और वो देखता है कि बहुत ज़्यादा नंबर में, बहुत ज़्यादा अमाउंट में वो जो बारिश है, इनसेसेंट कॉन्टीन्यूसली वो बारिश हो रही है और उसकी जो ड्रॉप्स हैं, जो बूंदें हैं बारिश की, वो गिर रही हैं। अकॉर्डिंग टू हिम इट इज़ नॉट अ सिन दैट ही सीज ओनली हिज ओन थ्रिफ्ट एंड गेन, बट अकॉर्डिंग टू हिम उसके फसलों पे बारिश का गिरना कोई पाप नहीं है, कोई सिन नहीं है, बल्कि ये उसके लिए और उसकी फसल के लिए एक बहुत अच्छी बात है, एक प्रोस्पैरिटी की बात है, एक फ़ायदे की बात है। क्वेश्चन नंबर 7 सेज, onomatopoeia is the use of words that imitate natural sounds. So find the use of onomatopoeia in the second stanza of the poem. मतलब onomatopoeia एक literary word है जिसका मतलब है कि natural sounds को copy करना, imitate करना। तो आपको poem के second stanza में से एक ऐसा word या फिर जो words given है वो ढूंढने हैं। So the answer here is clatters and gushes. Okay. And here the last question says, in a simile, comparison is made between two different things that have at least one point in common. जो simile होती है literary device, उसमें comparison किया जाता है दो different चीज़ों का जिनके पास एक common चीज़ हो. It usually has words such as like, as or so. So pick out similes used in the poem. Which simile do you think is the most striking one? So यहाँ पे आपको simile find out करनी है poem में से. So the answer here is, with a muddy tide, like a river down the gutter roars, like a leopard's tawny and spotted hide, stretches the plain. So these are the similes in the poem. So guys, these were the question answers of poem How Beautiful is the Rain. I hope you understood and you liked it. And if you did, kindly like, subscribe and share this video with your friends. And also hit the bell icon so that you can be updated about the new videos. Now I'll meet you in my next video. Till the time, take care, have a wonderful day ahead. Bye bye. Don't forget, please subscribe.